अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू के वर्ल्ड। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। आज मैं आपको खांसी दूर करने के लिए अहम टिप्स बताऊंगी। सर्दी का मौसम है और जो कि अभी तक बारिश नहीं हो रही, तो मौसम खुश्क होने की वजह से अक्सर लोग खांसी का शिकार हैं। इसके लिए मैं आपको बेहतरीन और मुफीद टिप्स बताऊंगी। टिप नंबर 1 ये है, जब भी आपको खांसी हो रही हो तो थोड़ी सी पिसी हुई काली मिर्च शहद में मिक्स करके 1 चम्मच खा लें। इससे फ़ौरन आराम मिलेगा। टिप नंबर 2, विक्स का इस्तेमाल तो हर घर में होता है। थोड़ी सी विक्स लेकर गले पर लगाएं, उससे भी काफ़ी फ़र्क पड़ता है। टिप नंबर 3, एक प्याज लेकर आग पर भून लें। इसका ऊपर वाला छिलका जलकर स्याह हो जाए तो इसको उतार दें। अंदर वाले प्याज को बारीक पीस लें और हम वज़न शहद में मिला दें। 1 चम्मच सुबह शाम लें, इंशाल्लाह आराम मिलेगा। थैंक यू फ्रेंड्स। ये हैं बहुत ही मुफीद टिप्स जो कि रोज़मर्रा ज़िंदगी में आपके काम आ सकती हैं। खांसी के लिए सबसे मुफीद है। शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें।